क्या? सभी रहना। आपको क्या तकलीफ क्या है? ये कमर के मोड़ों में तकलीफ है। अच्छा जा पाया। अच्छा, ये तकलीफ आपको कब से है? अभी मैं 6 महीने से। 6 महीने हो गए छः आपको? महीने। इस इलाज का किसने बताया? मैंने आपकी वेबसाइट पे किसी का नंबर किया उससे। आपको इस तकलीफ के लिए कहाँ से इलाज कराया आपने? मैं बहुत जगह इलाज करा, कुछ फ़ायदा नहीं है। आप ट्रीटमेंट के बाद कैसे महसूस कर रहे हैं? मैं ट्रीटमेंट के बाद बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ। तकरीबन 50-55% अच्छा, ये आपकी पहली सीटिंग थी। इंशाल्लाह एक सीटिंग और देंगे आपको और मज़ीद फ़ायदा होगा। आप इस इलाज के लिए किसी को बताएंगे? इंशाल्लाह जी, मुझे फ़ायदा होगा तो मैं यकीन बताऊँगा ऐसे लोगों को।